Hello everyone, welcome to Leads Create. So today we are going to start lesson 5 of our LRDI BASICS series. So this is basically the last session based on seating arrangements. After completing this particular session, we'll move on to other topics like matrix arrangement. Then there will be pie charts, line graphs, bar charts, blood relations, syllogisms, many other topics are there. We'll be discussing all the topics in a very detailed way. So let's start today's session. Let's see what else is there in the seating arrangement types of puzzles. So before proceeding, if you don't know me, let me just introduce myself. I am Gaurav Kapoor and I'll be taking all the sessions based on LRDI BASICS. So let's start today's puzzle. So here's the first puzzle on seating arrangement. Let's see what is given in this particular set. So here it is mentioned there are 10 persons who are sitting on a conference table. Five of them, that is A, B, C, D and E, are sitting in a row facing north, and other five friends K, L, M, N, O are sitting in a row facing south. So direction sense ke baare mein, I hope sabko clear ho chuka hoga ab tak. Maine first class mein clear kiya tha ki directions kis tarah se assume kari jati hain. Abhi tak agar kisi ko agar doubt hai usme, then you can refer to the first video of this particular playlist. So humne kya bataya tha ki jo direction hogi कुछ इस तरह से फॉर्मेशन होगी, जो ये डायरेक्शन होगी दैट विल बी ईस्ट, दिस वन विल बी वेस्ट, दिस वन विल बी नॉर्थ एंड दिस वन विल बी साउथ. सो इसी तरह से डायरेक्शन को हम अज्यूम करके चलेंगे. क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं. लेट्स सी व्हाट इज गिवन इन दिस पर्टिकुलर पजल. सो हियर इट इज मेंशन ए बी सी डी आर सिटिंग इन अ रो फेसिंग नॉर्थ डायरेक्शन. सो इट मीन्स दे आर फेसिंग अप. हियर इट विल बी ए बी सी डी एंड ई. Now here it is mentioned K, L, M, N, O are sitting in a row facing south. It means downward direction. And they all are facing towards each other. So it means K, L, M, N, O needs to be present at this particular point. Now each friend in a row is facing exactly one of the other row. I just mentioned it. Now one of them likes grapes. Now some conditions are added here. Let's see. K sits opposite the friend who likes a banana and sits at one of the extremes. क्या हम इस कंडीशन को अभी यूज़ कर सकते हैं स्टार्ट में, बिल्कुल बिगनिंग में इस कंडीशन को यूज़ कर सकते हैं? येस एग्जैक्टली, क्योंकि कुछ डेफिनेट डाटा हमें मिला हुआ है. इट इज़ मेंशन के सिट्स ऑपोजिट द फ्रेंड. नाउ के नीड्स टू सिट इन द फर्स्ट रो. सो इफ के इज सिटिंग एट एनी पॉइंट, इट कैन बी एनी पॉइंट, इट कैन बी आइदर 1, 2, 3, 4 और 5th फ्रॉम द लेफ्ट, इट कैन बी एनीथिंग. इट इज ऑपोजिट टू द पर्सन हु लाइक्स अ बनाना and sits at one of the extremes. So either K needs to be at the first position or K needs to be at the fifth position, क्योंकि वो extreme में बैठा है, या तो वो first position पर बैठा होगा या वो last condition पर बैठा होगा. दो ही conditions possible हैं. Next point check करते हैं. The friend who likes kiwi, who is not M, sits second to the right of K. Second to the right of K का मतलब क्या हुआ? K is facing downwards. So it means 1 and 2. So it means जो M है, the friend who likes kiwi who is not M, oh he is talking about kiwi. So it means here some person is there who likes kiwi. Kiwi यहाँ पे है. So इसका मतलब क्या हुआ कि K के left में कोई भी नहीं बैठा होगा और जो भी persons होंगे वो K के right में बैठे होंगे, क्योंकि K जो होगा वो extreme end पे होगा. तो एक ही condition बची कि K जो होगा वो extreme right end में होगा, हमारे extreme right end पे होगा. So there are 5 persons in a row. So it means 1, 2, 3, 4, 5 persons will be there in such a way. 1, 2, 3, 4 and 5 persons will be there in such a way. Now M does not like kiwi. So let's just mention this particular point. M does not like kiwi. O sits exactly in the middle of M and the friend who likes a cherry who is not K. K does not like cherry. We get to know that from this particular point. Now O sits exactly in the middle of M. So it means O hoga, M yahan pe hoga. और यहाँ पे होगा चेरी वाला पर्सन होगा. सो इट मीन्स या वो इस तरह से होगा और एम यहाँ पे होगा और यहाँ पे चेरी होगा. आइदर चेरी यहाँ पे होगा, ओ यहाँ पे होगा और एम यहाँ पे होगा. सो इट मीन्स ओ जो होगा वो एक्सट्रीम पोजीशन पे तो पॉसिबल नहीं है. ओ के लिए ओ जो है इस पोजीशन पे नहीं हो सकता. ओ आइदर 1, 2 और 3, तीन कंडीशन ही पॉसिबल है. चेक कर लेते वन बाय वन कहाँ पर ओ हो सकता. नो अगर ओ इस पोजिशन पर होता, ओ अगर इस पॉइंट पर होता तो यहाँ पे M होना चाहिए था या यहाँ पे M होना चाहिए था. M यहाँ पे तो नहीं है और M यहाँ पे भी नहीं हो सकता बिकॉज यहाँ पे ऑलरेडी की भी है. नाउ M डज नॉट लाइक की भी. सो M इस पोजीशन पे तो नहीं हो सकता. सो इट मीन्स O के लिए ये पोजीशन पॉसिबल नहीं है. नाउ O के लिए इस पोजीशन के लिए चेक करते हैं इफ़ O इज़ पॉसिबल हेयर और नॉट. नाउ इफ़ O इज़ सिटिंग हेयर
then either m will be here or here. m या तो इस position पे होगा और m यहाँ इस position पे होगा. दो ही condition possible है. अगर m इस position पे होता है then this position needs to be cherry. यहाँ पे cherry होना चाहिए लेकिन already kiwi है. So it means ये point तो possible नहीं है. अगर m इस point पे होता है तो यहाँ पे cherry होना चाहिए था लेकिन m जो है वो kiwi नहीं हो सकता. सो इट मीन्स ओ के लिए ये पोजिशन भी पॉसिबल नहीं है. तो एक ही पोजिशन बची तो वही पोजिशन होगी जो ओ के लिए होगी. सो दैट इज़ वाई ओ विल बी प्रेजेंट एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट. नाउ एम या तो इस पॉइंट पे होगा और या एम यहाँ पे होगा. दो कंडीशन पॉसिबल हैं. एम इस पॉइंट पे होगा तो चेरी इस पॉइंट पे होगा. एम इस पॉइंट पे होगा तो चेरी इस पॉइंट पे होगा. दो कंडीशन की पॉसिबिलिटी है. नाउ या तो हम ये कर सकते हैं कि दोनों केसेस को साइड बाई साइड लेके चल दें या नेक्स्ट कंडीशन चेक करते हैं और प्रोसीड करते हैं. देखते हैं कि एक केस को हम निगेट कर पाते हैं या नहीं. सो लेट्स प्रोसीड फर्दर. नाउ बी हु डज नॉट सिट एट एक्सट्रीम एंड एंड लाइक्स एन ऑरेंज सिट्स ऑपोजिट द फ्रेंड हु लाइक्स एन एप्पल. नाउ जो ऑलरेडी हमने कंडीशन यूज़ कर रखी हैं उनके साथ कोई लिंक नहीं बन रहा इस पॉइंट का. सो इट मीन्स इस पॉइंट को हम यूज़ नहीं कर सकते अभी. नाउ मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट. द वन हु लाइक्स पाइनएप्पल सिट्स ऑपोजिट द फ्रेंड हु इज़ इन द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ बी. इसके लिए भी हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा. The friend who likes a strawberry, who is not C, sits opposite N. इसका भी कोई लिंक नहीं है इनके साथ. L does not sit at any of the extremes, but sits opposite to the friend who likes a guava, who is adjacent to A. And the friend who likes a mango. D neither likes a guava nor a strawberry. So, O, K, banana के साथ लिंक कुछ भी कंडीशन नहीं है. M और चेरी के साथ भी लिंक कोई कंडीशन नहीं. सो इट मीन्स अगर दो केसेस का हम फॉर्मेशन कर लें इस पर्टिकुलर पॉइंट से तो चीज़ें काफ़ी सिंपल हो जाएंगी. काफ़ी चीज़ों के बारे में हमें पता चल जाएगा. लेट्स टेक बोथ द टू पॉसिबिलिटीज राइट नाउ. लेट्स सी हाउ वी कैन प्रोसीड इन दिस पर्टिकुलर सेट फ्रॉम नाउ. देयर वर टू पॉसिबिलिटीज देयर. एक तो होगा कि यहाँ पे एम हो एंड चेरी विल बी प्रेजेंट हेयर. दूसरा होगा एम इस पॉइंट पे हो चेरी इस पॉइंट पे हो. के तो यहीं पे होगा और बनाना यहीं पे होगा. नाउ वन बाय वन रीड करते हैं बाकी पॉइंट्स को. Now from this condition, let's start. B who does not sit at extreme end. So B को इस row में होना था. B जो है extreme end पे नहीं है. So it means B यहाँ पे होगा या यहाँ पे होगा या यहाँ पे होगा. तीन conditions possible हैं. And likes an orange. B जो होगा orange like करता है. And sits opposite a friend who likes an apple. So अगर B यहाँ यहाँ और यहाँ तीन points पे हो सकता है और इसके opposite में जो person बैठा है वो apple पसंद करता है. सो इट मीन्स बी के लिए एक ही पोजिशन पॉसिबल होगी कि दैट बी नीड्स टू सेट हेयर. अगर बी यहाँ पे होगा तब भी यहाँ पे एप्पल पॉसिबल हो सकता है. अगर बी इस पॉइंट पे होता है यहाँ पे कीवी है तो एप्पल नहीं हो सकता. अगर बी यहाँ पे होता तो यहाँ पे चेरी है तो एप्पल नहीं हो सकता. ना बी लाइक्स ऑरेंजेस. सो बी के लिए यहाँ पे ऑरेंजेस. सिमिलरली फॉर दिस केस दिस विल बी एप्पल एंड दिस विल बी ऑरेंज. नाउ द वन हु लाइक्स पाइनएप्पल sits opposite the friend who is to the immediate left of B. Immediate left of B, B is facing upside. So it means this position. Now opposite to B, that is B ke jo left mein baitha hai, uske opposite mein jo person baitha hai, he needs to like pineapple. But here it is kiwi. To ye case to yahin pe negate ho gaya. Hamari kaafi cheeze easy ho gayi do cases lene se. Hame ek hi baar mein samajh aa gaya ki kahan pe case eliminate ho jayega. Ab ek case possible hai. अब बी के जो लेफ्ट में पर्सन बैठा है उसके ऑपोजिट में जो पर्सन बैठा है ही लाइक्स पाइनएप्पल. सो हेयर इट विल बी पाइनएप्पल. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट सेज द फ्रेंड हु लाइक्स स्ट्रॉबेरी हु इज़ नॉट सी सिट्स ऑपोजिट एन. एन के बारे में अभी कुछ भी डाटा नहीं है. सी के बारे में कोई डाटा नहीं है. इस पॉइंट को भी होल्ड ऑन करके रखते हैं. नेक्स्ट कंडीशन पर मूव करते हैं. एल डज नॉट सिट एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम्स. नाउ एल जो है एक्सट्रीम पॉइंट पर नहीं बैठा है और एल इस रो में होना चाहिए. सो इट मीन्स एल अगर इस पॉइंट पे नहीं है तो एल नीड्स टू बी प्रेजेंट एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट. के एल एम एन ओवर देयर. के इज यूज्ड, एल इज यूज्ड, एम इज यूज्ड, एन इज लेफ्ट. सो एन विल बी प्रेजेंट एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट. नाउ एल के लिए एक और कंडीशन मेंशनड है. एल डज नॉट सिट एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम्स बट सिट्स ऑपोजिट द फ्रेंड्स हु लाइक्स अ गोवा. एल जहाँ पे बैठा है उसके ऑपोजिट में जो फ्रेंड बैठा है ही लाइक्स गोवा. सो यहाँ पे हो गया गोवा. Who is adjacent to A and the friend who likes a mango. Mango और A के बीच में guava बैठा है. Mango और A के बीच में. ना यहाँ पे तो बनाना है तो यहाँ पे mango तो हो नहीं सकता. So mango तो इस point पे होना पड़ेगा. अगर mango इस point पे होगा then this point will be for A. ना जो condition हमने hold on करके रखी थी उसको try करते हैं कि use हो सकता है या नहीं. The friend who likes a strawberry who is not C sit opposite N. अगर N यहाँ पे है तो यहाँ पे strawberry वाला person होना चाहिए. Strawberry.
Now D neither likes a guava nor likes a strawberry. Now guava is present here and strawberry is present here. So yahan pe D nahi hoga aur yahan pe bhi D nahi hoga. So it means G will be present here. Now here it was also mentioned that the friend who likes a strawberry who is not C. So C yahan pe nahi hai, to C ko is point pe hona padega. Now only E is left, so E will be present here. Now only one fruit is left and one person is left jiske paas koi bhi fruit nahi hai aur jo kisi fruit ko like nahi karta. And that will be grapes, jiske baare mein sabse pehli condition mein mentioned tha. So here it will be grapes. So in this way we can solve these types of puzzles. काफ़ी सारे केसेस का फॉर्मेशन हो सकता था अगर अच्छे वे से इसको प्रोसीड ना किया जाए ना. जो कंडीशंस उन्होंने दी थी हमने वन बाय वन उनको यूज़ करने का ट्राई किया एंड वी वर एबल टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर पजल. वी कैन मूव टू द क्वेश्चंस, चेक करते हैं वन बाय वन. फर्स्ट क्वेश्चन से इज हु लाइक्स मैंगो. हेयर डी लाइक्स मैंगोज, यहाँ से समझ आ रहा है. सो सी पार्ट विल बी अवर आंसर. बी इज हाउ मेनी प्लेसेस अवे फ्रॉम द वन हु लाइक्स बनाना. Banana is present here, B is present here, so 1, 2 and 3. So here it will be B part, that is tree. Now if O likes guava, L likes banana. O is present here, O likes guava. Then L likes banana. Then who will like orange? Orange will be liked by N. जो एक फॉर्मेशन बन रहा है कि जो ऊपर वाला पर्सन बैठा है वो डायगनल में जो फ्रूट है उसका उसको लाइक कर रहा है. तो इस तरह से इसके लिए जो होगा एन जो होगा दैट शुड लाइक ऑरेंजेस. इस तरह के क्वेश्चंस बैंक एग्जाम्स में बन सकते हैं लेकिन कैट एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं. सो इफ़ यू आर लुकिंग फॉर कैट एग्जाम्स ओनली देन यू कैन लीव दिस टाइप्स ऑफ क्वेश्चन. दिस टाइप्स ऑफ क्वेश्चन दैट इज ओनली क्वेश्चन 3, नॉट द होल सेट. सो इट मीन्स हु विल लाइक ऑरेंज, देन एन विल लाइक ऑरेंज. Now who sits third to the left of the one who likes guava? Third to the left of one. It means 1, 2 and 3. So E. So B part will be our answer. That is E. Now which one is not belong to the group? Pineapple, grapes. Now pineapple is present here. Grapes is present here. Now strawberry, mango. Strawberry is present here. Mango is present here and banana is present here. Now we have pineapple, strawberry, grapes, banana. So mango jo hai that doesn't belong to the group. So D part will be our answer for this particular question. I hope aapko samajh aaya hoga ki in tarah ke sets ko kis tarah se proceed kiya ja sakta hai. अच्छे सेट्स हैं ये, अगर इनको सॉल्व कर पाओगे या समझ पाओगे तो काफ़ी चीज़ें जो आने वाले सेट्स हैं उनमें काफ़ी चीज़ें स्ट्रांग हो जाएंगी. आपको समझ में आएगा कि इस पॉइंट को हम क्यों पिक कर रहे हैं, इस पॉइंट को पकड़ के हमने दो कंडीशंस का फॉर्मेशन क्यों किया, कि हमने ये कंडीशन को किस तरह से एलिमिनेट किया. तो काफ़ी चीज़ें इससे काफ़ी ईजी हो जाएंगी अगर आप वीडियोज़ को देख के थोड़ा समझने की ट्राई करते हो साथ साथ में खुद से सॉल्व करने की ट्राई करोगे. सो नेक्स्ट पजल पर मूव करते हैं, वो भी बहुत अच्छा सेट है. So before proceeding to the next set, let me just introduce our CAT course to you. So basically we provide webinar classes for CAT and in those particular classes we'll be covering all the things from the very basics to a very advanced level. All the concepts will be taught from the zero level and it will go on to the very advanced level. We'll be covering all the classes via webinar only. The recordings of all the particular sessions will also be available. So in case if you miss any class, किसी भी वजह से अगर आप कोई क्लास मिस कर देते देन यू विल गेट द रिकॉर्डिंग्स ऑफ दोज पर्टिकुलर सेशंस. तो आप एनी नंबर ऑफ टाइम्स उसके गो थ्रू कर सकते हो. सो इस तरह से क्लासेस कंडक्ट करते हैं. नाउ द प्रैक्टिस टेस्ट, स्टडी मटेरियल, डाउट सॉल्विंग, ऑल द थिंग्स आर इंक्लूडेड इन दिस पर्टिकुलर पैकेज. इफ़ यू वॉन्ट टू नो मोर डिटेल्स अबाउट दिस पर्टिकुलर कैट कोर्स देन यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन बिलो. ओके, लेट्स प्रोसीड नाउ. दिस इज द पजल 2 ऑफ अवर टुडेज सेशन. सो लेट्स स्टार्ट, लेट्स रीड द डाटा. इट इज मेंशनड 8 friends ABCD PQRS are sitting in 2 opposite rows facing each other such that each member of one row sits exactly opposite the member of the other row. जैसे last set में दिया था उसी तरह से दिया कि opposite में बैठे होंगे. Now in row 1 PQR and S are sitting and all of them are facing south. Now all of them are facing south. South means downward direction. So it means first row, that is PQRS are present in the first row. Now ABCD are facing north, so it means they are facing up. ABCD will be present in this particular row.
Now, moreover, each of the 8 friends studies in different colleges. Namely, I am Ahmedabad, Bangalore, Kolkata, Lucknow, Indore, Shillong, Kozhikode, and Ranchi. Jin colleges ke liye aap target kar rahe ho, unhi colleges mein wo actually pad rahe hain. To unhi ke baare mein data diya. I hope aapke liye thoda interesting hua hoga puzzle, kyunki aapke jo dream colleges hain unke baare mein baat ho rahi hai. Now, let's proceed. Now, D is neither from IIM Shillong nor from Indore. D ke baare mein kuch information di hai yahan pe. D is neither from IIM Shillong nor from Indore. And faces are. D faces are. Ek information hume yahan se pata chal gayi. And R is neither from IIM Kolkata nor from Lucknow. R ke baare mein kuch data di hai aur D ke baare mein kuch data di hai ki wo in do colleges se nahi hai. Now the immediate neighbor of the person from IIM Ahmedabad faces the immediate neighbor of the person from IIM Ranchi. Condition di hai ki jo IIM Ahmedabad ka jo neighbor hai, wo jo Ranchi ke neighbor hai, uske opposite mein baitha hai. So typical condition na, thoda phir se samjho. IIM Ahmedabad ka jo neighbor hai, either left or right mein jo neighbor baitha hoga, uske opposite mein jo banda baitha hoga, uska neighbor jo hoga, wo IIM Ranchi wala banda hai. So ye condition mention hai. Next condition move karte hain. Abhi to iska kuch use dekh nahi raha ki kaise use kar sakte hain. Next condition pe move karte hain. Now A, who is from IIM Kozhikode. A ke baare mein pata chal gaya, A jo hai Kozhikode se padhta hai. Can never sit at the extreme ends and faces the immediate neighbor of the person from IIM Bangalore. A jo hai wo extreme end pe nahi baitha hoga. And faces the immediate neighbor of the person from IIM Bangalore. मतलब आई एम बेंगलोर वाला जो होगा वो इस रूम में बैठा होगा, पी क्यू आर एस वाली रूम में. ये तो समझ आ गया होगा कि क्योंकि ए जो है इस रूम में होना चाहिए, ए के ऑपोजिट में जो नेबर है उसका वो आई एम बेंगलोर से, तो बेंगलोर जो है वो ऊपर वाली रूम में बैठा है. इस पॉइंट से हमें ये पता चल गया. नाउ आर सिट्स सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ एस. नाउ आर यहाँ पे बैठा है सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ एस. एस जो है ऊपर वाली रूम में बैठा है और नीचे को फेस कर रहा है. सो एस का जो लेफ्ट होगा वो उधर वाली साइड हो जाएगा. मतलब अगर एस यहाँ पे बैठा है तो एस का जो लेफ्ट होगा वो इस साइड पे हो जाएगा. जो हमारा राइट है वो एस के लिए लेफ्ट होगा क्योंकि एस नीचे की तरफ देख रहा है. सो इट मींस एस जो है इस पॉइंट पे कहीं होगा. नाउ आर सिट्स सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ एस. आर सिट्स सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ एस. इट मींस वन टू पर्सन आर देयर हु इज नॉट एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम एंड्स. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है. अगर इस लाइन को अच्छे से नहीं समझ पाए तो काफ़ी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होने वाली हैं. मैंने फर्स्ट क्लास में ही ये डिफरेंस समझाया था कि एंड और कॉमा में क्या डिफरेंस होता है. एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ. अगर डिटेलिंग में जाना है तो एक बार फर्स्ट वीडियो चेक कर लो, काफ़ी चीज़ें उससे क्लियर हो जाएंगी. नाउ अगर एंड की बात कर रहे हैं, जैसे ए के बाद उसने एंड लिखा हो, तो इट मींस जैसे इस रो में लिखा होता आर सिट्स सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ एस एंड. सो अगर एंड लिखा होता तो उसका मतलब होता कि वो आर के लिए बात कर रहा है. और यहाँ पर अगर कॉमा लगा है सो इट मींस ही इज टॉकिंग अबाउट एस, दैट एस is not at any of the extreme ends. So इस तरह से अगर S किसी extreme end पर नहीं बैठा है, so it means there should be one person who is sitting at this particular point. तभी S जो होगा वो extreme point पर नहीं होगा. So यहाँ पर एक person होगा, यहाँ पर S खुद है, यहाँ पर एक और person होगा, तो यहाँ पर एक R होगा. तो इस तरह से कुछ हमारे पास formation होने वाला है. इससे काफ़ी चीज़ें clear हो जाएंगी. Next point पर move करते हैं. The person from IIM Indore and Ahmedabad sit at the extreme ends of the rows. From IIM Indore and Ahmedabad sit at the extreme ends of the rows and both of them are in separate rows. तो दोनों जो होंगे different rows में बैठे होंगे. Now Q who is not from IIM Bangalore. Q जो है IIM Bangalore से नहीं है. Now the person from IIM Lucknow and Kolkata are immediate neighbors and one of them faces B who is from Shillong. Now B is from Shillong. This is also mentioned here. The persons from IIM Ranchi and Kozhikode sit in the same row, but they are not immediate neighbors. So Kozhikode के लिए एक information दी थी यहाँ पे. A who is from Kozhikode and can never sit at the extreme ends. So यहाँ पे चार ही persons हैं, तो A के लिए तो दो ही positions बचती हैं हमारे पास. या तो A इस point पे होगा और या A इस point पे होगा. अगर हम दो cases का formation कर लें तो चीज़ें काफ़ी easy नहीं हो जाएंगी, क्योंकि काफ़ी जो data जो दिया है वो काफ़ी complicated form में दिया है. तो अगर मैं दो केसेस का फॉर्मेशन कर लूँ तो मुझे काफ़ी चीज़ें इजीली समझ में आने लगेंगी कि क्या चीज़ें चल रही हैं. तो ट्राई करते हैं दो केसेस का फॉर्मेशन कर लेते हैं. यहाँ पे भी या तो ए इस पॉइंट पे हो सकता है और या तो ए इस पॉइंट पे हो सकता है. अगर ए इज फ्रॉम Kozhikode सो हेयर इट विल बी Kozhikode, हेयर इट विल बी Kozhikode. नाउ लास्ट कंडीशन जो दी है, द पर्सन फ्रॉम IIM Ranchi एंड Kozhikode सिट इन द सेम रो बट दे आर नॉट इमीडिएट नेबर्स.
इमीडिएट नेबर्स अगर नहीं है तो अगर कोझिकोड यहाँ पे बैठा है तो रांची वाला इस पोजीशन पे भी नहीं होगा और इस पोजीशन पे भी नहीं होगा. सो रांची वाला जो पर्सन है वो इस पॉइंट पे होगा. सिमिलरली अगर कोझिकोड यहाँ पे है तो रांची यहाँ पे भी नहीं होगा और यहाँ पे भी नहीं होगा, तो रांची को यहाँ पे होना पड़ेगा. अब बाकी कंडीशन देखते हैं कि हम क्या यूज़ कर सकते हैं. अभी एक जो कंडीशन दी थी, द इमीडिएट नेबर ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम अहमदाबाद फेसेस द इमीडिएट नेबर ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम रांची. तो अगर आई एम रांची नीचे वाली रो में है तो इट मीन्स अहमदाबाद जो होगा वो ऊपर वाली रो में होगा. अहमदाबाद जो होगा वो ऊपर वाली रो में होगा अगर रांची नीचे वाली रो में है, क्योंकि वो दोनों जो हैं एक दूसरे के नेबर के ऑपोजिट में बैठे हैं. सो अगर रांची नीचे वाली रो में है तो अहमदाबाद को ऊपर वाली रो में होना पड़ेगा. ना एक और कंडीशन मेंशन थी हमारे पास कि आई एम अहमदाबाद वाला जो पर्सन है और जो इंदौर वाला पर्सन है, दे बोथ सिट एट द एक्सट्रीम एंड्स ऑफ द रोज बट दे आर इन सेपरेट रोज. जो आई एम अहमदाबाद और आई एम इंदौर जो हैं वो एक्सट्रीम पोजिशंस पे बैठे हैं और वो दोनों जो हैं वो अपोजिट रोज में बैठे हैं. ये जो पॉइंट है रांची से ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है. यहाँ पे एक और एक्सट्रीम एंड है, इट विल बी आइदर इंदौर और अहमदाबाद, लेकिन अहमदाबाद को तो फर्स्ट रो में होना है सो इट विल बी इंदौर. ये कंडीशन तो हमें क्लियर होगी कि ये इंदौर से होगा क्योंकि दोनों को अपोजिट रोज में होना है, एक अहमदाबाद वाला है एक इंदौर वाला है. तो यहाँ पे एक पोजीशन हमारे पास बची थी, तो यहाँ पे इंदौर को होना पड़ेगा तभी तो पॉसिबल हो पाएगी ये कंडीशन. अदरवाइज इंदौर एंड अहमदाबाद एक ही रो में हो जाएंगे वो पॉसिबल नहीं है. तो इंदौर को इसी पॉइंट पे होना पड़ेगा. सेम फॉर द सेकंड केस कि इंदौर को इस पॉइंट से होना पड़ेगा. नाउ अगर इंदौर इस पॉइंट पे हो जाता है देन डी इज़ फ्रॉम इंदौर. और हमने पहला पॉइंट चेक किया था, डी इज़ नाइदर फ्रॉम आई एम शिलोंग नॉर फ्रॉम इंदौर. फर्स्ट पॉइंट हमने यूज़ किया था दैट डी इज़ नाइदर फ्रॉम आई एम शिलोंग नॉर फ्रॉम इंदौर. नाउ हेयर डी इज़ फ्रॉम इंदौर, सो इट मीन्स ये वाला केस तो हमारे पास कैंसिल हो गया. दिस केस इज़ नॉट पॉसिबल. एक ही केस बचता है ये वाला. फर्स्ट केस जो बचा है उसके साथ प्रोसीड करते हैं, बाकी कंडीशंस चेक करते हैं कि हम क्या क्या कंडीशंस को यूज़ कर सकते हैं. हमारे पास ये कंडीशन दी थी कि बी हु इज़ फ्रॉम शिलोंग, बी जो होगा वो शिलोंग से हो. नाउ दिस इज़ इंदौर, सो बी जो होगा, बी के लिए एक ही पोजीशन बची दैट बी विल बी प्रेजेंट हेयर. अगर बी यहाँ पे होगा तो सी यहाँ पे होगा, अगर बी यहाँ पे है तो यहाँ पे होगा शिलोंग. यही पॉसिबल है हमारे पास कि यहाँ पे शिलोंग हो. ना अहमदाबाद वाला जो पर्सन है दैट इज़ एक्सट्रीम एंड. जो अहमदाबाद और इंदौर वाली कंडीशन दी थी कि अहमदाबाद और इंदौर वाले जो पर्सन हैं वो एक्सट्रीम एंड पे बैठे हैं. अगर ये कंडीशन है और ये भी एक कंडीशन है कि रांची के बगल में जो बंदा बैठा है उसके ऑपोजिट में जो बंदा बैठा है उसका जो नेबर है वो आई एम अहमदाबाद से, और आई एम अहमदाबाद वाला जो है वो कॉर्नर पे भी बैठा है, सो इट मीन्स ये जो पर्सन होगा दैट विल बी फ्रॉम आई एम अहमदाबाद. रांची के जो बगल में बंदा बैठा है उसके जो ऑपोजिट में बंदा बैठा है उसका जो नेबर है वो अहमदाबाद से. ये पॉइंट यही मेंशन कर रहा है, द इमीडिएट नेबर ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम अहमदाबाद, आई एम अहमदाबाद का इमीडिएट नेबर फेसेस द इमीडिएट नेबर ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम रांची, आई एम रांची का इमीडिएट नेबर तो उसके ऑपोजिट में बैठा है, सो दिस कंडीशन इज ट्रू. और यहाँ पे एक कंडीशन मेंशन थी, द पर्सन फ्रॉम आई एम लखनऊ एंड कोलकाता आर इमीडिएट नेबर्स एंड वन ऑफ देम फेसेस बी. अगर बी के ऑपोजिट में बैठे हैं सो इट मीन्स यहाँ पे आइदर कोलकाता और लखनऊ होना चाहिए. सिमिलरली फॉर दिस, आइदर कोलकाता और लखनऊ, बिकॉज पर्सन फ्रॉम आई एम लखनऊ और कलकत्ता आर इमीडिएट नेबर्स, वो दोनों इमीडिएट नेबर्स हैं और एक बी के ऑपोजिट में बैठा है. अगर बी के ऑपोजिट में एक बंदा बैठा है कोलकाता और लखनऊ से होगा वो, तो उसके साथ वाला भी कोलकाता और लखनऊ से होगा, सो इट मीन्स ये दोनों कंडीशन से ऑक्यूपाई हो गई हैं. सो ओनली वन प्लेस इज लेफ्ट दैट इज़ आई एम बेंगलोर, सो हेयर इट विल बी आई एम बेंगलोर. Now for Q it was mentioned Q is not from I am Bangalore, does not face A. A के opposite में तो Q है ही नहीं, क्योंकि ऐसे है उसके opposite में Q जो है वो Bangalore से नहीं है, so that means Q जो होगा इस point से होगा और A की condition बची that is P, तो P इस point पर होगा. So इस तरह से table का formation हो चुका है. आपको ये एक नई चीज़ सीखने को मिली होगी कि multiple conditions का formation अगर हो रहा है तो क्या कर सकते हैं कि दोनों conditions को अगर side by side लेके चल दें. दोनों कंडीशन को साइड बाय साइड लेके चलने से हमारे पास ये एक बेनिफिट होगा कि कोई भी केस हम मिस करके नहीं चलेंगे, क्योंकि वॉइस है कि सीबीडी भी आंसर हो सकता है. अगर हम जितने भी केसेस पॉसिबल हैं दो या तीन अगर उनको हम साइड बाय साइड लेके चलें तो जो सीबीडी वाले क्वेश्चंस होंगे उनमें हम परफेक्टली श्योर हो पाएंगे कि हमारा आंसर सही है या नहीं, क्योंकि हमने सारे केसेस को इंक्लूड किया, हम किसी केस को मिस करके नहीं चल रहे. तो वो लॉन्ग रन में काफ़ी बेनिफिशियल रहता है. तो बेटर यही है कि जितने केसेस का फॉर्मेशन पॉसिबल हो रहा है सारे केसेस को साइड बाय साइड लेके चलो,
उससे आपकी एक्यूरेसी में बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ेगा, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। सो इस तरह से हमने दो केसेस लिए, एक केस हमने डायरेक्टली रिमूव कर दिया क्योंकि डी जो है इंदौर से आ रहा था वो पॉसिबल नहीं था, तो ये केस तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गया। तो एक ही केस बचा हमारे पास आंसर आ गया, बाकी जो कंडीशंस है सारी हमने वन बाय वन हमने यूज़ कर लिए। सो नाउ वी कैन मूव टू द क्वेश्चंस, क्वेश्चन रीड आउट कर लेते हैं। नाउ हु अमंग द फॉलोइंग इज़ फ्रॉम आई एम इंदौर, आई एम इंदौर से सी है, हेयर सी विल बी अवर आंसर। द पर्सन फ्रॉम आई एम कोलकाता इज़ फेसिंग विच ऑफ द फॉलोइंग पर्सन, नाउ आइदर कोलकाता यहाँ पे होगा और आइदर कोलकाता यहाँ पे होगा, एस और क्यू होंगे, तो ये दे विल बी फेसिंग आइदर ए और बी, आइदर ए और बी, बोथ कैन बी पॉसिबल, सो इट विल बी नन ऑफ दिस। एक पॉइंट यहाँ पे भी क्लियर करना चाहूँगा, काफ़ी स्टूडेंट्स को इस चीज़ में डाउट रहता है कि सी बी डी हमें कहाँ चूज़ करना और नन ऑफ दिस कहाँ पे चूज़ करना। अगर सपोज यहाँ पे हमारे पास ए बी ऑप्शन जो होती वो होती, ए होती हमारे पास ऑप्शन, एक बी ऑप्शन होती, एक ऑप्शन होती सी। अब डी की जगह पे यहाँ पे ऑप्शन होती सी बी डी और फिफ्थ ऑप्शन जो होती वो होती नन ऑफ दिस, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आप क्या यूज़ करते हैं और क्या चूज़ करते हैं, क्योंकि ए भी हमारा आंसर हो सकता है और बी भी हमारा आंसर हो सकता है। सो अवर आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी सी बी डी, तो हमारा आंसर होता है सी बी डी, लेकिन यहाँ पे सी बी डी ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे ऑप्शन है नन ऑफ दिस, सो हमारा आंसर होगा नन ऑफ दिस क्योंकि हमारे पास सी बी डी ऑप्शन नहीं था। अगर यहाँ पे सी बी डी ऑप्शन होता और नन ऑफ दिस भी ऑप्शन होता तो हमारा आंसर होता वो सी बी डी होता। तो एक छोटा सा पॉइंट है जैट में इसके ऊपर एक बारी 2017 में इसमें शोर हो गया था, बिकॉज सी बी डी और नन ऑफ दिस दोनों ऑप्शन प्रेजेंट थी, स्टूडेंट्स वर कन्फ्यूज कि दे नीड टू चूज सी बी डी और नन ऑफ दिस, काफ़ी इशूज हो गए थे इसमें, वो मैंने क्लियर कर दिया ये पॉइंट। नाउ विच ऑफ द फॉलोइंग इज फॉल्स अबाउट आर, आर इज दिस इट सिट्स ऑन द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम कोलकाता, नाउ कोलकाता यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, फॉल्स अबाउट आर, सो इट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट डेफिनेटली फॉल्स। सो ही सिट्स ऑन द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ द पर्सन फ्रॉम आई एम कोलकाता, सो कोलकाता यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, तो इट मीन्स इट इज फॉल्स, इट इज नॉट ट्रू, दिस कैन बी अवर आंसर। नाउ ही सिट्स एट वन ऑफ द एक्सट्रीम एंड्स ऑफ द रूफ, दिस इज ट्रू। नाउ ही इज फ्रॉम आई एम बेंगलोर, दिस इज फॉल्स। Now he is facing the person from I am Indore, that is also false. Now 3 out of 4 statements are false, so more than one statement is false, E part will be our answer. Now 4 of the 5 are alike in a certain way based on their positions and form a group, one of them is different from the others, which of the following is different, S, B, R, then A and Q. Now S, A, B, Q, जो वो सारे के सारे जो हैं फोर persons, वो extreme end पे कोई भी नहीं, सिर्फ R जो है extreme end पे है, so that is the difference. So R should be one, so that is C part. Now which of the following is true about the person from I am Lucknow? I am Lucknow वाला ये बंदा है, या तो S होगा या Q होगा। Now he is on the immediate left of the person from I am Bangalore. बेंगलोर के इमीडिएट लेफ्ट में हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। इट इज़ आस्किंग अबाउट विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू, सो इट मीन्स वी आर लुकिंग फॉर डेफिनेटली ट्रू, सो दिस इज नॉट ट्रू। ही फेसिस अ पर्सन हु इज फ्रॉम आई एम कोझिकोड, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, सो दिस इज ऑल्सो नॉट ट्रू। ही इज नॉट सिटिंग एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम एंड्स, येस दिस इज ट्रू दैट ही इज नॉट सिटिंग एट एनी ऑफ द एक्सट्रीम एंड्स, या तो इस पॉइंट पे है या तो इस पॉइंट पे है। So our answer to this question will be this, that is C. He is not sitting at any of the extreme ends. So this is it for this particular puzzle. I hope आपने sitting arrangement पर काफ़ी चीज़ों को explore किया होगा, काफ़ी सारे cases और काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, किस तरह से किन किन sets में हम proceed कर सकते हैं, किन sets में हमें start से ही table बनाने का try करना है, किन sets में हमें conditions को find out करना है then table बनाना है, किन sets में हमें possibilities के लिए check करना है, तो ये सारी चीज़ें I hope आपको इस जो हमने सेशन की सीरीज़ बनाई थी LRDI सीरीज बेसिक्स की ऑन सेटिंग अरेंजमेंट, आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। सो दिस इज इट फॉर दिस पर्टिकुलर सेशन, विल मीट यू इन द नेक्स्ट सेशन, इट विल बी बेस्ड ऑन मैट्रिक्स अरेंजमेंट। नेक्स्ट सीरीज जो होगी वो मैट्रिक्स अरेंजमेंट्स के ऊपर होगी, मैट्रिक्स अरेंजमेंट में किस तरह के सेट्स का फॉर्मेशन होता है, क्या क्या बेसिक्स होते हैं, उन चीज़ों की बात करेंगे। सो इफ़ यू हैव एनी क्वेरीज रिगार्डिंग द सेशन और रिगार्डिंग अवर कैट कोर्स, देन यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन बिलो, or you can reach out to us on Facebook as well. You can check for the group with the name CAT Preparation Elite Script. You can ask your queries in that group as well.
This is it for today. Thanks and happy learning.